आजकल इंस्टाग्राम पे उछलने का ट्रेंड अलग ही सीमा पे चल रहा है। घर से मैं भाग थोड़ी रही हूँ, जो कि मेरी शादी के पीछे लोग पड़े हुए हैं और फिर बोलते हैं कि अगर तुम्हें समझ नहीं आ रहा तो अपने लिए कोई लड़का लेके आओ। बट क्या बताओ, मैं तो सिंगल हूँ। शादी तो हो जाएगी, लेकिन ये बात तुम बिना उछले भी तो बोल सकती थी, या फिर बिना उछले तुम्हारे मुंह से शब्द नहीं निकलते। और क्यों ना कराए तेरी शादी, बेचारे घर वालों की फटी पड़ी है तेरी हरकतें देख के। घर वाले भी सोच रहे होंगे उछलने तक तो ठीक है, लेकिन व्यूज के चक्कर में कुछ और ना दिखा दे। मेरी शादी करने की उम्र तो आ चुकी है, लेकिन मन अभी भी बच्चों वाला है। ये कैसा बच्चा मन है जिसके हार्मोन्स इंस्टाग्राम पे जाग रहे हैं। मैडम तुम्हारा तो कुछ नहीं बिगड़ रहा, लेकिन लौंडे तुम्हारे चक्कर में बाथरूम में रातें बिता रहे हैं। तुम्हारा क्या ख्याल है, कमेंट में जरूर बताना और सब्सक्राइब।